बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज कम तापमात्रा 10 जिला को घन कुहुड़ी सतर्कता 3 दिन पर पुणी बढ़ तापमात्रा तेज जाना संपूर्ण अपडेट क्यों सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मान को वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे नाथी चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आसुबा बेल आइकन को बजे रखतांतु तबे केतक जिल्ला रे किछि दिन हेबो 35 डिग्री ऊपर होतबा तापमात्रा कमिछे आसंता 24 घंटा मध्य तापमात्रा 2 रु 3 डिग्री आहुरी कमिबार संभावना होइछे गत 24 घंटा मध्य राज्यर कोनोसी सहरर तापमात्रा 35 डिग्री छुई नाही तबे अंते सहरर तापमात्रा 30 डिग्री ऊपर होइछे सर्वाधिक तापमात्रा अनुगुल रे 34.7 डिग्री रेकर्ड कर जाइथा बेले झारसुगुड़ा रे 34.6 मालकानगिरी रे 34.5 और पारलाखेमुंडी रे 34 डिग्री रेकर्ड होइछे सर्वनिम्न तापमात्रा राउरकेला रे 9.7 डिग्री रेकर्ड होइछे पूर्वरु सबठारु कम तापमात्रा रहुथुवा दारिंगबाड़ी सर्वनिम्न तापमात्रा 15 डिग्री रेकर्ड कर जाइछे घन कुहुड़ी 10 जिला को 2 दिन सतर्क सूचना जारी कर जाइछे एही दिन मानकरे पाग सुखला रहिबा सहित तापमात्रा रे विशेष किछि परिवर्तन हेबार नाही बोली भुवनेश्वर पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु कुआ जाइछे तेबे आजि पई गंजाम गजपति खोर्धा कटक नयगढ़ कलाहांडी कंधमाल रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी अनेक स्थान में घन कुहुड़ी जो दृश्यमान दूरता 50 रु 200 मीटर रही आशंका रही तेणु यह जिला को येलो वार्निंग जारी कर आसंता काली गंजाम गजपति नयगढ़ कलाहांडी कंधमाल जिलार केतेक जगार घन कुहुड़ी होवार संभावना था येलो वार्निंग जारी कर तेबे कुहुड़ी 10 जिला को येलो वार्निंग खसला पारद 24 घंटा कलबल करिवो घन कुहुड़ी आहरी कलबल करिवो कुहुड़ी राज्यर किछि दिन हेबो शीतर प्रकोप कमी जाइथिले हेले घन कुहुड़ीर प्रादुर्भाव कमिनी या सहित आसंता 2 दिन तापमात्रा रे सामान्य ह्रास पाइबो एणु घन कुहुड़ी आहरी बढ़िबो एनै पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि या सहित 24 घंटा 10 जिला को येलो वार्निंग जारी कर जाइछि दक्षिण ओडिशार किछि स्थान रे मध्यम धरणर कुहुड़ी हेबार पूर्वानुमान मध्य करिछि पाणीपाग विभाग।